क्या आपने कभी सोचा है कि छींकते समय हमारी आंखें बंद क्यों हो जाती हैं? और अगर हम खुली आंखों से छींकने की कोशिश करें तो क्या होगा? दरअसल छींकना एक रिफ्लेक्स एक्शन है, जिसका मतलब है कि आपका शरीर इसे खुद ही कंट्रोल करता है। जब आप छींकते हैं तो आपकी आंखें अपने आप बंद हो जाती हैं, ताकि तेज हवा और बैक्टीरिया आपकी आंखों को नुकसान न पहुंचा सके। अब सवाल ये है, अगर कोई जबरदस्ती आंखें खुली रखकर छींकने की कोशिश करे तो वैज्ञानिकों के मुताबिक ऐसा करना बेहद मुश्किल होता है। लेकिन अगर जबरदस्ती किया जाए तो इससे आंखों की नसों पर दबाव बढ़ सकता है, जिससे नुकसान हो सकता है। तो अब आप बताइए, क्या आपने कभी खुली आंखों से छींकने की कोशिश की है या करेंगे? कमेंट में बताइए। और अगर आपको ये बात चौंकाने वाली लगी तो सोचो, क्या छींकने से हमारी आंखें सच में बाहर आती हैं? अगली वीडियो में जानेंगे।